बढ़िया। मड्डियाँ निकली अपनिया देख, ये पानी आया खड़े। से रेल लग रहा या करा बच रहा है। लोगों ने बैठने वास्ते जगह नहीं, कुछ टिब्बे को नहीं, सुखे टिब्बे भी जरा जब कर रखा है सामान कट सके। इसके पास में ही पानी खड़ा गोटे गोटे दिख रहा है। यार एक बात है बस ये बचे हैं ये लोगों के मंडी में पानी की बस्तियाँ बस्ती पानी के बीच में खड़ी है, कच्चे मकान सारे गिर गए। ये लोगों का माल इस तरह अक्सरियत ने कपास चुनवाई है, मुझे पहला बार भी नहीं चुनवा सके थे अभी तक हमारा दरिया। ये सारा तोड़ इस तरह लोग बैठे। ये बस्तियाँ कृषि की दूसरी बस्ती पहली थी, ये दूसरी बस्ती। ये का माल खड़ा सारे का डिब्बिया के ऊपर। बाकी जो अक्सरियत घर में बढ़ गया दोबारा देखना गिरिया पड़ी। ये लोगों का माल खड़े सारे का कहाँ तक छूट के लोग पूरे लिया के माल बारिश ने बुरा हाल कर रखा। ये पानी देखिए इस साइड में पानी, इस साइड में सारा शुरू से लेकर कोल्ड अंदर लेकर सारा ये टूटी बचा रखी है घर से सारा अपना पक्का कोठा बच रहा बस, बाकी सारी दीवार लूटियाँ पेट हो गई। इधर तक सिर्फ गेट खड़ा वो सामने खड़ा ये करीब उनके 4 पिलर ने गेट बच रहे अपना बच रहा बच रहा बस। ये है ये अपना माल है, दूसरे के ये लोगों को रही मालिया खड़े। घर बच रहा है अल्लाह करेगा बच रहा।